दोस्तों, उम्मीद करता हूँ खरीद से होंगे आप। आज दोस्तों आपके लिए M416 की वीडियो लाए हैं जो कि 30 बोर में बनी हुई है। तो बड़ी अच्छी राइफ़ल है जी, शानदार है, छोटी सी है। 30 बोर की बुलेट्स जो है इस पर डलती है तो फायरिंग में भी बड़ी मुनासिब पड़ जाती है, क्योंकि 30 बोर की बुलेट्स आपको पता है कि काफ़ी जो है वो सस्ती है M4 के मुकाबले में। तो अभी ये हम इस पे थोड़ा फायर टेस्ट करेंगे, तो आप देखें दोस्तों।